हाय फ्रेंड, फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल चलते रहो में। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं ग्लास फिनिश 2025 का मॉडल। आपको बता दें, पहले मॉडल आ रहा है B257 DBM3 थ्री स्टार रेटिंग के साथ 10 इयर्स कॉम्प्रेसर वारंटी। ये जो देख रहे हैं आप, फुल टफ एंड ग्लास के साथ है, ग्लास फिनिश में है दोस्तों। और अंदर का स्पेस आपको बता देते हैं कि स्पेस साइड बाय साइड एलजी का जितना B257 मॉडल है सबका सेम है। इसमें अलग से आपको वाइन रेक मिल जा रहा है और ये टेम्परेचर कंट्रोल बोर्ड पैनल दिया हुआ है। साथ साथ में यहाँ पर फुल वाईफाई भी है, वाईफाई एनेबल्ड है, थिंक यू एप्लीकेशन से ऑपरेट भी कर सकते हैं। ओवरऑल वारंटी 1 साल, फुल कन्वर्टेबल, 100% डीप फ्रिज आपका ड्राई चीज़ है। तो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। थैंक यू।